सबीको नमस्कार मेरा नाम हर्योंच और असिया है और मैं यूपी से हूँ और एक शायरी से स्टार्ट काते हैं भोजफुरी कि हमरा हर दूआ हर ख्वाइश में रवा मांगल बानी तू का जन्बू कितना तोहरा खातिर रतिया में जागल बानी कि हमरा हर दूआ हर ख्वाइश में रवा मांगल बानी तू का जन्बू कितना रतिया तोहरा खातिर जागल बानी जब से नाचत दिखले बानी तोह के फलनवा के बरतिया में तू सोच भी ना सके लू तोहरा प्यार में कितना पागल बानी और इस बार मैं कुछ अपनी चीजे नहीं इस बार कुछ रिक्वेस्टें वो लेके आया हूं कि एक लड़का था इस्टाग्राम पे मुझे काफी दिन से मेसेज कर रहा था उसमें बोला यार मेरी गल्फ्रेंड है वो क्या है कि मुझे छोड़के जाने वाली है और बोलती दिल से कैसे भुलाओगी जितनी करी महब्बत मैंने दिल से कैसे भुलाओगी उजाड कर घर मेरा आप किसका घर बसाओगी और अंगुठी तो लोटा दोगी मेरी जान पर उंगलियों के निशा कैसे मिटाओगी शुक्रियों उंगलियों के निशा कैसे मिटाओगी और आज कहती हो वक्त नहीं है मुझसे बात करने के लिए एक दिन कुछ ऐसा कर जाओंगा वक्त निकाल के आखरी मुलागात के लिए आओगी और ये एक लिटिल बिसकर्मा करके के लड़का है वो मुझे बहुत दिन से परिशान कर रहा था आप लिख नहीं रहे हो वो क्यों नहीं लिख रहे हो तो इस बार में कुछ अपना नहीं सब दूसरे का ही लिखे आओँ तो उसी पे है कि देखा था उसे किसी की शादी में और दिल बेकरार हो गया था अच्छा खासा शक्स महबत में बीमार हो गया था अच्छा खासा शक्स महबत में बीमार हो गया था कोई दवा काम नहीं कर रही थी वही अंजान चहरा हर मर्ज की दवा हो गया था उसे देखके दिल मचलने लगा अपनी जगह से फिसलने लगा निगाहें मिला के सिर को नीचा किया कुछ देर बाद मैंने उसका पीछा किया थोड़ा इतराई फिर लाइन पे आई इसारे इशारे में फोन नंबर बताई घर आया वे शुमार वाते होने लगी छुप छुप के मुलाकाते होने लगी मैंने उसकी महब्बत में खुदको खो दिया और जिसने भी सुनी मेरे महबबत की अधूरी कहानी पहले तो मुस्कराया फिर बाद में रो दिया एक दिन अचानक आधी रात में फोन लगाई एक दिन अचानक आधी रात में फोन लगाई मान गए हैं पापा हमारी शादी के लिए सुन के मेरे जान में जान आई मैं तो शादी में साड़ी या तो लहंगा पहनूँगी गहना जो ही पहनूँगी महंगा पहनूँगी अच्छा ये बताओ तुम क्या पहन कर आओगे मैंने सुना है बड़े गरीब हो मेरे लिए तवफा क्या लाओगे मैंने सुना है बड़े गरीब हो मेरे लिए तवफा क्या लाओगे पैरो तले जमी तो तब खिसकी जब उसने कहा जिन से मेरी शादी हो रही है मैंने उनके बारे में तुम्हें बताया नहीं मुझे माफ कर देना हमने उनके सिवा किसी और से दिल लगाया नहीं सुनो मेरी शादी में आना जरूर एकी निवाला सही पर खाना जरूर सुना है तुम नास्ते बहुत बढ़िया हो मेरी बारात में भी दो चार ठुमके लगाना जरूर फिर मैंने क्या कहा गौर करिएगा कि मैं तो तेरी शादी में आऊंगा सच तो यह है अपनी बर्बादी में आऊंगा मरने की ख्वाहिश में एक ही निवाला नहीं जहर समझ कर पेड़ भर के खाऊंगा शुक्रिया शुक्रिया तुम्हारी शादी में दिल खोल कर नाचूंगा तुम्हारी शादी में दिल खोल कर नाचूंगा क्योंकि दोबारा आप किसी की शादी में नहीं नाचूंगा भोल जाओंगा सब कुछ इसकदर पुरानी यादों पर ताले पड़ जाएंगे पड़ जाएंगे तू बेवफा निकली दिल तोड़ कर चली गई कई मुद्दतों से लगी थी मुझे इश्क की विमारी कमभखत तेरे जाते ही वो भी छोड़ कर चली गई अब किसी भी हसीना पर एतवार नहीं करेंगे सब कुछ कर लेंगे जिंदगी में पर दुबारा प्यार नहीं करेंगे एक आखरी शेर उसके बाद मैं अपनी जगह लूँगा कि किसी की मुखबत में न जाने कौन सी हालातों से गुजर आया है ये सीधा साधा लड़का आजकल धोखे बाजी पर उतर आया है